आप धूप में बैठ गए, जो ही आप धूप में बैठे चंद शाखों ने तेजी से ऊपर आकर आप पे साया कर दिया। तो बहरा ये देख रहा था, तो वो कहने लगा इस बच्चे का बाप कौन है? अबू तालिब फरमाने लगे मैं हूँ। का झूठ बोलते हो, इसका बाप मर चुका है। कहने लगे हाँ वो मेरा भाई था, लेकिन ये मुझे अपने बच्चों से ज़्यादा महबूब है। तो उसने से आपकी आंखों को देखा, उसमें सुर्ख डोरे थे। का ये सुर्ख लकीरें इसके आंखों में मुस्तकिल हैं या सफ़र की वजह से? का नहीं, मुस्तकिल हैं। और उसने आपकी कमर को कुर्ता उठा के देखा तो मोहर नबूवत